अस्सलाम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल HPSC इन्फॉर्मेशन। आज आपके सामने हम कंप्रेसर की ओवरऑलिंग करेंगे। इसमें हम करंट शाफ्ट सबसे पहले इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद फिर हम पिस्टन और स्केरिंग वगैरह सभी आपके सामने इंस्टॉल करेंगे। तो हमारी वीडियो को आगे तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके और इन फ्यूचर आप भी कर सकें। तो हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। शुरू करते हैं हमारे वीडियो। ये कैरियर का कंप्रेसर है कैरली कंपनी का। ये 06EF मॉडल नंबर है इसका। तो ये बुश है उसका, बुश बैरिंग। ये जगह बुश बैरिंग की है। तो हमने इस वक्त नए बुश बैरिंग इसमें डाल चुका हूँ मैं। तो ये शाफ्ट है इसकी, 6 पिस्टन का कंप्रेसर है। पंप साइड, इसका ऑयल पंप। अभी हम सबसे पहले इसको क्लीन करेंगे पेट्रोल के साथ, ताकि डस्ट वगैरह, नमी वगैरह उतर के। ये पेपर वाली साइड तो ऊपर आनी है। ये पेपर वाला हिस्सा कट बनाओ, ये नीचे आएंगे। और ये सिंपल दोनों साइड में प्लेन, हम लगेंगे ऊपर। काफी ऊपर, ये नीचे। ये साइड लगाएंगे, ये टेपर वाली साइड ऊपर आएगी।
वहीं हम पहले ये कट वाली साइड जो है ये अंदर रखेंगे। ये देखें ये कट है। कट वाली साइड को हम नीचे रखेंगे ऐसे। और ये साइड जो है ये ऊपर रखेंगे। फिर उसी तरह करेंगे। ये एक नीचे और एक ऊपर, और हम इसको जोड़ेंगे, लगाएंगे।
ऊपर, ये टेपर वाली जगह ऊपर।